الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم اسلامی سال نو کا آغاز ہو چکا ہے یہ آپ سب کے علم میں ہے اور آج الحمدللہ نئے سال کا نئے مہینے کا دسواں دن ہے یوم عاشورہ اور اس اسلامی سال کے آغاز کو ہم نے کس طرح لینا ہے اس سلسلہ میں ہمارے مسلمانوں میں کئی ذہن پائے جاتے ہیں ایک ذہن یہ ہے کہ جیسے ہی اس مبارک مہینے کا ہمارے مسلمانوں کے نئے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے تو مسلمان کہلوانے والے لوگوں میں سے ایک گروہ کی چارپائیاں الٹ جاتی ہیں وہ سیدھی چارپائی پہ سونا چھوڑ کر اپنی چارپائیوں کو الٹا دیتے ہیں صاف ستھرا لباس پہننے کی بجائے کالے رنگ کا کپڑا پہننا شروع کر دیتے ہیں ایک یہ ہیں اور ایک وہ ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس مہینے کا آغاز اور نئے سال کا آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کرتے ہیں اور وہ طریقہ کیا ہے وہ میں بعد میں ذکر کرتا ہوں لیکن میں نے ابھی آپ کے سامنے جو سورہ توبہ کی ایک آیت پڑھی ہے سورہ توبہ آیت 36 اس آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے اِنَّ عِدَّتَ الشَّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ اثنا عشر شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے اور یہ تعداد کب سے ہے یوم خلق السماوات والارض
جب سے کہ اللہ نے زمینوں اور آسمانوں کو بنایا، اور اسی وقت سے لے کر منہا اربعۃ حرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے انتہائی حرمت والے، عظمت والے اور انتہائی برکت والے ہیں۔ اللہ رب العزت نے جو 4 مہینوں کا اشارہ دیا ہے، قرآن کریم میں ان 4 مہینوں کو طے نہیں کیا گیا، ان 4 مہینوں کی تفصیل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشاد میں ہمیں بتائی ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا ثلاث متوالیات، ان 4 مہینوں میں سے 3 مہینے مسلسل ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، یہ 3 مہینے مسلسل ہیں، اور چوتھے مہینے کے بارے میں فرمایا ورجب مضر الذی بین جمادی و شعبان، چوتھا مہینہ رجب ہے جو کہ جمادی الثانی اور شعبان کے درمیان میں آتا ہے۔ یہ 4 مہینے اللہ رب العزت نے حرمت والے بنائے، ان 4 مہینوں میں سے ہی ایک یہ مہینہ بھی ہے جس کی حرمت کا ہمارے مسلمان کیا حال کر رہے ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے۔ اللہ رب العزت نے اس مہینے کو حرمت والا بنایا، مسلمانوں کو چاہیے تھا کہ جب نیا سال شروع ہوتا، جب بھی کسی مسلمان کی زندگی میں نیا سال شروع ہو تو وہ اس کو ایک تقدس کے ساتھ، ایک احترام کے ساتھ اس کا استقبال کرے، پرجوش استقبال کرے۔ لیکن مسلمانوں کے یہاں عجیب معاملہ آج کل دیکھنے میں آ رہا ہے کہ نئے سال کا آغاز ہوا، جو پہلے تھوڑا جوش تھا وہ بھی ختم ہوا، پہلے صاف کپڑے پہنتے تھے اب کالے کپڑے پہننا شروع کر دیے، اور سنت رسول کے مطابق جو کام ہمیں کرنا چاہیے تھا اس کے برعکس ہم نے اپنے عمل کو اپنا لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ نئے سال کا آغاز ہو تو اس کا آغاز روزوں سے کرو، نئے سال کا آغاز روزے رکھو، اگر زیادہ نہیں تو کم از کم ایک دن، جو کہ آج کا دن ہے 10 تاریخ یوم عاشورہ، اگر زیادہ نہیں رکھ سکتے تو کم از کم اس ایک دن کا روزہ رکھو، جس دن کے ایک روزے کا ثواب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے، صحیح مسلم اور سنن اربع، ابو داود، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ، ان 5 کتابوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد موجود ہے، احتسب عند اللہ ان یکفر الثناء، مجھے اللہ سے امید ہے کہ اس ایک دن کے روزہ کا ثواب کتنا ہوگا، ان یکفر الثناء، اللہ بندے کے 1 سال کے گناہوں کو مٹا دے گا، ایک دن کے روزے کا اتنا ثواب۔ اور یہ روزہ کب سے ہے، یہ یوم عاشورہ کب سے ہے؟ ہمارے مسلمانوں میں ایک ذہن یہ پایا جاتا ہے کہ شاید حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی تو اس کے ساتھ ہی یہ یوم عاشورہ معروف ہوا، اس واقعہ کربلا کے نتیجہ میں اس ماہ محرم کا تعارف ہوا، جبکہ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد موجود ہے، آپ نے یہودیوں کو دیکھا کہ وہ روزے رکھ رہے، مدینہ میں یہودی روزے رکھتے ہیں، آپ نے پوچھا ما ھذا الیوم الذی تصومونہ، یہودیو یہ کون سا دن ہے جس کا تم روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے، یہودیوں نے کہا، آج کے دن اللہ رب العزت نے ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور اس کے لشکروں سے، اس کی فوجوں سے آج کے دن نجات دلائی تھی۔ 10 محرم کے دن موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون سے نجات دلائی تھی، یہودیوں نے کہا کہ اس شکرانے کے طور پر، اس نجات کی خوشی پر موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا اور ہم بھی روزہ رکھتے آ رہے ہیں۔ یہ سن کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا حق منکم بموسیٰ، میرا موسیٰ علیہ السلام پر تم سے بھی زیادہ حق، کیونکہ میں نبی ہوں اور نبی ہونے کی حیثیت سے میں موسیٰ علیہ السلام کا بھائی،
मैं तुमसे भी ज्यादा हकदार हूं। आपने खुद भी रोजा रखा, मुसलमानों को रोजा रखने का हुक्म दिया और साथ ही इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, आप इरशाद फरमाते हैं, लाइन इश तो इला काबिलिन, लाइन इश तो इला काबिलिन, और एक रिवायत में है लाइन बकी तो इला काबिलिन लासू मन्नतासिया, तो मैं 9 तारीख का रोजा भी जरूर रखूंगा। यह है सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 का रोजा रखा, 9 का रोजा रखने की तमन्ना की। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा, जो कि इस हदीस के रावी हैं, वो बयान करते हैं कि अगला साल आने से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले गए, लेकिन आप हमारे लिए क्यामत तक के लिए एक सुन्नत कायम कर गए कि 10 तारीख का यौम आशूरा का रोज़ा रखें और उससे पहले 9 तारीख का रोज़ा भी रख लिया करें। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की अपनी एक रिवायत मुसन्नफ़ अब्दुल रज़ाक में और सुनन कुबरा बेहदी में है, आप इरशाद फरमाते हैं, सूमु कबलहु बियौम औ बादहु बियौम व खालिफुल यहूद, 10 तारीख से एक दिन पहले या एक दिन बाद भी रोज़ा रख लो और यहूदियों की मुखालफत करो। और यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल गिरामी भी था कि यहूदियों का अगर कोई काम अच्छा होता, आप उसको अपनाना चाहते, तो उसकी कोई ना कोई शक्ल थोड़ी सी बदल लेते, मुख्तलिफ कर लेते, ताकि यहूदियों से मुशाबहत ना हो। आपने 10 तारीख का रोज़ा रखा और साफ फरमाया कि मैं अगर आइंदा साल जिंदा रहा तो मैं 9 तारीख का रोज़ा भी रखूँगा। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रोज़ा रखा, यहूद रोज़ा रखते आ रहे हैं, और आज हमारा मुसलमानों का एक तबका वो है जो अपने आप को आशिकान रसूल, मुहिब्बान रसूल, आले बैत का मोहब्बत करने वाला, अहले बैत का चाहने वाला और पता नहीं क्या क्या नाम अपने रखता है, लेकिन इस 10 तारीख का रोज़ा रखने से बहुत ही बाइक है। पाकिस्तान के, इंडिया के, हमारे बांग्लादेश के बाज़ार आज की तारीख में, वहाँ 10 तारीख को आप बाज़ार में निकल कर देखें, वहाँ आपको रोज़ेदार नज़र नहीं आएंगे, बल्कि वहाँ आपको सबीले लगाए हुए कोई दूध बेच रहा है, तकसीम कर रहा है फ्री में, कोई पानी पिला रहा है, कोई लेमू पानी पिला रहा है। मुसलमान कहलवाने वाले ना रोज़ा रखते हैं ना दूसरों को रोज़ा रखने देते हैं। क्या यही हुब्बे रसूल है? क्या इसी के नाम मोहब्बत रसूल है? अल्लाह के रसूल रोज़ा रखें, सहाबा को रोज़ा रखने का हुक्म दें, और मुसलमान सही मानों में आज तक रोज़ा रखते आए हैं, और फिर कितना मुकद्दस है एक दिन का रोज़ा, एक साल के गुनाहों का कफारा। पूरे साल के गुनाह अल्लाह रब्बुल इज्जत एक रोज़े से माफ़ कर देते हैं, और हमारे लोग इससे गाफिल हैं, और ये लोग दूसरों को भी गाफिल कर रहे हैं। इन लोगों ने नए साल के आगाज़ में यही समझ लिया कि हमें एक ही काम करना है, और वो बड़े ज़ोर शोर से साल शुरू होते ही वो शुरू हो जाते, जबकि मेरे भाई ना ये मुहर्रम का महीना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुतारफ़ हुआ, ना ये मुहर्रम का महीना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुतारफ़ हुआ। ये कब से मुतारफ़ है? मुहर्रम का महीना यौम खलक समावात वल अर्ज़। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फ़रमाया कि मैंने तुम्हारे 12 महीने मुकर्रर कर दिए। पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारा कैलेंडर कब बनाया? यौम खलक समावात वल अर्ज़, जब अल्लाह ने ज़मीन व आसमान बनाए हमारे लिए कैलेंडर भी तैयार कर दिया। और आज मुसलमानों की अपने इस इस्लामी कैलेंडर के साथ जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। हम उनको इल्ज़ाम देते रहते हैं कि वो इस मुहर्रम में ये करते हैं, इस मुहर्रम में वो करते हैं, कभी मुसलमानों में अपनी गिरबान में जान कर भी देखा है? अहले सुन्नत कहलवाने वालों का आप तजिया करके देख, कभी किसी मौका पर अल्लाह ने फरमाया कि मैंने तुम्हारे महीने मुकर्रर कर दिए हैं? पहली बात तो ये कि क्या अल्लाह ने जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल मुकर्रर किए हैं? ये तो आप समझ सकते हैं,
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 12 महीने मुकर्रर किए और वो महीने हैं जिनको हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मोहर तस्दीक सब्त की। सहाबा किराम ने बाकायदा हिजरी कैलेंडर ईजाद किया। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और बाद दीगर सहाबा की राय से मशवरा से बाकायदा जो कैलेंडर तय हुआ वो हमारा हिजरी इस्लामी कैलेंडर। इन 12 महीनों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ज़मीन व आसमान को बनाया उस वक़्त से बनाया हुआ है, लेकिन हमारे मुसलमानों का हाल ये है, सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम का ज़हनी दिमागी सांचा देखें कि उस ज़माने में कई तरह के कैलेंडर मरवज थे। नौ शेरवानी कैलेंडर मौजूद था, इब्राहिमी कैलेंडर मौजूद था, विक्रमी कैलेंडर मौजूद था, किबती कैलेंडर मौजूद था, इसके अलावा कई नामों से कैलेंडर उस वक़्त मरवज थे, लेकिन सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तरबियत दी थी कि वो किसी की नकाली किसी की तकलीद को हरगिज़ पसंद नहीं करते थे। उन्होंने मिल बैठ कर मशवरा किया और ये हिजरी इस्लामी कैलेंडर जो है इसको इख्तियार किया। इस हिजरी इस्लामी कैलेंडर के साथ हमारे अहले सुन्नत क्या हासिल कर रहे हैं वो आपके सामने हैं। कंपनियां हों, दफ्तर हों, दुकानें हों, हमारे घर हों, किसी से आप तारीख पूछें और ये कभी आप सर्वे करके देखें, किसी वक्त बाज़ार में निकल जाएं, आप 2, 4, 5, 100 आदमियों से पूछें कि भाई आज तारीख क्या है, और उन लोगों से आप तारीख सिर्फ पूछें कि आज तारीख क्या है, तो वो आपको कौन सी तारीख बताएंगे? वो आपको जनवरी फरवरी मार्च की तारीखें बताएंगे, वो आपको मुहर्रम सफर रबीउल अव्वल की तारीखें नहीं बताएंगे। ये हाल तो हमारे अपने मुसलमानों का है, अहले सुन्नत कहलवाने वालों का। और हकीकत ये है कि अहले सुन्नत इधर उधर से आई हुई हर चीज़ को बड़ी आसानी से कबूल कर लेते हैं। ईसाइयों से कैलेंडर आया, अपना लिया, अपने कैलेंडर की तारीख तो दूर की बात है, किसी को खड़ा कर दो उसे कहो कि भाई हिजरी तकवीम के 12 महीने गिनकर सुना दो, फेल हो जाएगा, नहीं सुना पाएगा। ये हाल हमारी अपनी इस्लामी तकवीम के साथ। ईसाइयों से तकवीम आई, हमने कबूल कर ली। ईसाइयों से बर्थडे आया, हमने कबूल कर लिया। बच्चे की विलादत पे बड़े एहतमाम के साथ हमारे लोग बर्थडे मनाएंगे, ईद उस बच्चे की ईद मिलाद मनाएंगे। और अभी कुछ लोगों ने सुनने में आया है कि एक नया रंग भी इख्तियार किया है, कहते हैं कि चूंकि मौलवी हजरात कहते रहते हैं साल में बच्चे की तारीख विलादत आए तो उस तारीख को मोमबत्तियाँ जलाना और केक वेक काटना बिदत है, हराम है, हम 2-3 दिन पहले या 2-3 दिन बाद कर लेते हैं, ताकि उस तारीख से हम आगे और पीछे हो जाएं। ये दाएं तरफ से दाएं कान को पकड़ने को जाए, घुमाकर कान पकड़ने वाली बात है। बात तो वही आप अंग्रेज़ों की नकाली ईसाइयों की नकाली कर रहे हैं, सिर्फ तारीख बदलने से बात नहीं होगी, वही मोमबत्तियाँ, वही केक, वही सारा कुछ। बर्थडे ले लिया, तकवीम ले ली, हिंदुओं से मेहंदियाँ ले ली, ईसाइयों से कुछ ले लिया और कुंडे शिया से ले लिए। रजब के कुंडे, वो अहले सुन्नत में आप हदीस की किताबें खोल कर देख लें, तफसीर की किताबें, हमारा अहले सुन्नत का जितना असासा है सारे को खोल कर देखें, कहीं से आपको कुंडे नहीं मिलेंगे। लेकिन रजब के महीना में हमारी अहले सुन्नत माएँ बहनें बेटियाँ, हमारे भाई, हमारे बुज़ुर्ग इस कुंडे के लिए बड़ा अहतमाम करते नज़र आएंगे। इसी तरह ताजिया, इसी तरह इस महर्रम के अंदर जितनी शिया के रस्म रवाज थे वो आज अहले सुन्नत ने बनाए हुए हैं। हमारे पाकिस्तान में मुल्तान शहर में ख़ास तौर शिया का ताजिया उतना बड़ा नहीं होता जितना अहले सुन्नत का होता है। ये हाल हमारा अहले सुन्नत का है। और दूसरी पार्टी जो अपने आप को मुहब्बान रसूल कहलवाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के खिलाफ बदज़बानियाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के खिलाफ बदज़बानियाँ,
उन लोगों ने माह मुहर्रम का आगाज़ ही ये समझ लिया है कि शायद हम अब ज़्यादा से ज़्यादा गालियाँ निकालेंगे तो हमें सवाब मिलेगा। और फिर गालियाँ किन को निकाल रहे? आप कभी उन शख्सियात की सीरत कुरान करीम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में देखें कि जो औसाफ अल्लाह ने और जो फजाइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के बयान किए हैं, अगर उनको ज़रा भी सामने रखा जाए तो आदमी का सारा जिस्म कांप जाता है कि ये किन के ख़िलाफ़ गालियाँ बक रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, जिनके बारे में सूरह तौबा में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, फानी यस्नैन इज़हुमा फिल ग़ार, आयत नंबर 40 सूरह तौबा खोल कर देखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरे कुरान करीम में अगर किसी को सहाबी के दर्जा नाम देकर दिया है तो वो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। फरमाया सानी यस्नैन इज़हुमा फिल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न, दो में से दूसरे जब के गार में थे, दो में से दूसरे जब के गार में थे, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, जब के वो अपने सहाबी अपने साथी से कह रहे थे, ला तहज़न है अबू बकर घबराओ नहीं, फिक्र ना करो। सही बुखारी और सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, वाक़या भी तफसील मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह मक्का से निकलकर गारे सौर में पहुँचे और गारे सौर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आपके साथ परेशान है। मक्का से निकलकर गारे सौर तक का जो रास्ता तय किया, कभी अबू बकर सिद्दीक आगे, कभी पीछे, कभी दाएं, कभी बाएं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि ये क्या बात है, कभी आगे होते हैं, कभी पीछे जाते हैं, कभी दाएं, कभी बाएं। पूछा कि क्या बात है? हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, जब मुझे जहन में ये बात आती है कि सामने कोई दुश्मन ना बैठा हो, वो कहीं सामने से वार ना कर दे, मैं भाग कर आगे हो जाता हूँ, और जब मेरे जहन में ये आता है कि कोई पीछे से ताकब करता हुआ ना पहुँच जाए, मैं पीछे आ जाता हूँ। इसी तरह के बेदाई होता हूँ, कभी बाएँ होता हूँ। इस तरह का जानसार साथ गारे सौर के अंदर मौजूद हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, ला तहज़न ऐ अबू बकर घबराओ नहीं। अबू बकर कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर ये मुशरिकीन मक्का कभी अपने पाँव की तरफ देख लें तो नीचे हम तक उनकी नज़र पहुंच जाए। गारे सौर के धाने पर खड़े मुशरिकीन अगर ये पाँव को देखें, यानी नीचे निगाह को जगाकर देखे, तो ये हमें देख लेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको डांस देते हुए उनकी हिम्मत अफजाई करते हुए फरमाया, ऐ अबू बकर मा गन्नु कब इसने में अल्लाह सालिसुहुमा, तेरा उन दो के बारे में क्या ख्याल है जिनका तीसरा खुद अल्लाह ताला हो? फरमाया, हमारे साथ अल्लाह है, हमें मुशरिकीन कोई गंद नहीं पहुँचा सकते। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी करार दिया। आज अपने आप को मुहिब्बान रसूल कहलवाने वाले इस अबू बकर सिद्दीक को गालियां देते हैं। इस महीना में गज़ गज़ पर लंबी ज़बान करके और फिर इस अंदाज से कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु और इनकी बेटियां सब को जमा कर, यकीन माने वो कलिमात पढ़ने को, उन कलिमात का तर्जमा करने को जी नहीं चाहता जो इन बदबख्तों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई करीबी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई प्यारे लोगों के बारे में कहा। सिर्फ नकल कुफर, कुफर नबाशत, कहते हैं कि कुफर की नकल करना कुफर नहीं होता। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के चाहने वाले हैं, आपसे प्यार करने वाले हैं, लेकिन बद ज़बानों ने जो उनके बारे में कलिमात कहे हैं वो सिर्फ ये सुने, कहते हैं अल्लाहुम्मल अन सनमय कुरैश वबनतैहिमा, ऐ अल्लाह कुरैश के दो बड़े बुत और उन दोनों की बेटियों पर लानत फरमा।
ये दो बड़े बुत कौन से हैं और उनकी बेटियां कौन हैं? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हो। अबू बकर सिद्दीक की बेटी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा और उमर फारूक की बेटी हजरत हफ्सा रजी अल्लाह अन्हा। बदबख्तों ने एक जबान में चार लोगों पे लानत डाल दी और इन दिनों में उनका सिर्फ यही काम है। जितने सहाबी हैं, जितनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मुतहरात हैं, किसी एक दो को अलग करते हैं, वरना मुसलसल यही सिलसिला। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो वो इंसान, किसी सहाबी ने पूछा या रसूलल्लाह आपको सबसे प्यारा कौन है, तो आपने फौरन जट से कह दिया आयशा। मुझे दुनिया में तमाम इंसानों से ज़्यादा प्यारी आयशा है। सहाबी कहता है या रसूलल्लाह वो तो खातून है, मर्दों में से कौन प्यारा है? तो फरमाया अबूहा, मर्दों में आयशा का बाप अबू बकर सिद्दीक मुझे सबसे प्यारा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शख्स के बारे में ये ज़हन रखे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल अक़दस में जिस इंसान के बारे में इतना एहतराम हो, इतनी चाहत हो, फरमाया दुनिया में अगर कोई सबसे प्यारा है तो वो मेरे नज़दीक अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु। और ये लोग लान तान कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, जिनको सबसे प्यारा कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उनको सबसे ज़्यादा गालियाँ सनमए कुरैश वबनतैहिमा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु की शख्सियत वो है कि आपने फरमाया दुनिया वालों, मैंने जिस जिस ने मुझ पर कोई भी एहसान किया, मैंने हर शख्स के एहसान का बदला चुका दिया। जिसने जो एहसान किया मैंने सब का बदला चुका दिया है, सिवाय अबू बकर सिद्दीक। अबू बकर सिद्दीक वो इंसान है कि इसके मुझ पर इतने एहसानात हैं कि इसका बदला मैं दुनिया में नहीं चुका सकता, इसका बदला मेरी तरफ से क़यामत के दिन अल्लाह चुकाएगा। इतना मकाम इस इंसान का, इतनी अजमतों का मालिक ये इंसान, और इन लोगों ने गालियों के आगे लगाया हुआ है और ये अपने इस अमल को बड़ी नेकी समझते हैं। ये मुहर्रम मुसलमानों के लिए मुकद्दस महीना, ये मुहर्रम का महीना सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की कुर्बानियों की यादगार महीना। आप अगर हिजरत के मौका पर सहाबा ने जो कुर्बानियाँ दी, जो जान सारियाँ दिखाई, माल की परवाह नहीं की, अहलो याल की परवाह नहीं की, दौलत जागीरें अपने मकानात अपने रिश्तेदार किसी चीज़ की परवाह नहीं की, अगर परवाह की तो सिर्फ़ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की परवाह की। आपने हुक्म दिया कि सहाबियों, अल्लाह ने मुझे तुम्हारा दार हिजरत दिखा दिया, अल्लाह ने मुझे ये हुक्म दे दिया है कि अपने साथियों से कह दो मदीना की तरफ हिजरत कर जाए। अब ना कोई अपनी दौलत, ना कोई रिश्तेदारी, ना कोई बाल बच्चे। कितने वाक़यात ऐसे आपको मिलेंगे, किसी के बच्चे छीन लिए गए, किसी की बीवी छीन ली गई। ये मुहर्रम का महीना तो उन लोगों की यादगार है। नया हिजरी साल शुरू हुआ, आप उन लोगों की तारीख दोहराएं जिन्होंने हिजरत की, जिन्होंने हिजरत की और छुपते छुपाते जान को बचाकर मक्का से निकलकर मदीना मनवरा पहुंचे। उन लोगों में सहाबा इकराम में से एक इंसान ने सिर्फ खुल खुलाकर हिजरत की थी। हिजरत के वाक़यात पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि कोई रात को निकला, कोई दो चार छः आदमी इकट्ठे मिलकर निकले, कि अकेले होंगे तो ख़तरा ज़्यादा होगा। एक हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह के शेर, हिजरत करने का इरादा किया, घर से निकले और तलवार नियाम से निकाल कर अपने हाथ में ली, नियाम गले में लटकाया और गली से निकलते हुए जा रहे हैं और ऐलान करते जा रहे हैं, मन अरादा अन तुस्कला उम्मो, जो ये इरादा रखे कि आज उसकी माँ उसे गुम पाए, यानी जो चाहता है कि मेरे हाथों आज वो मारा जाए, वाई यो यत्तम वलदो, और जो ये इरादा रखता है कि उसके बच्चे यतीम हों, फल यल्कानी वरा अलवादी, वो आज मेरे मुकाबले में आ जाए, मैं वादी से निकल के जा रहा।
उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु की इस जुर्रतमंदाना हिजरत के सिवा बाकी लोग अपने बाल बच्चे को छोड़कर, बीवी बच्चों को छोड़कर और अपनी दौलत माल छोड़कर मक्का मुकरमा से निकलकर मदीना मुनव्वरा गए। उन लोगों ने इतनी कुर्बानियाँ दी और आज अपने आप को ये मुसलमान कहलवाने वाले उनकी कुर्बानियों का ये बदला दे रहे हैं। गालियाँ, दुश्नाम, लान तान, सबो शतम जो इनके पास में आता है करते हैं। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु जिनके मकाम को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हद तक बयान फरमाया, दुनिया में होते हुए जिनको जन्नत की बशारत दे दी, एक मरतबा नहीं कई अहादीस में कई वाक्यात, अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, वो अशरा मुबशरा वाली हदीस, उसमें सबसे पहला नाम अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु। ये लोग उनको भी गालियां निकाल रहे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक खास सहाबी, सारे सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुरीद थे और उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद थे। इस फर्क को समझते हैं? सारे सहाबी खुद मुसलमान होके आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर फारूक के इस्लाम को तलब किया, ख्वाहिश की। हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा आइज़ल इस्लाम बे अबी जहल इब्ने हिशाम औ बे उमर इब्ने खत्ताब। ऐ अल्लाह, इस्लाम को इज्जत अता फरमा, अबू जहल को मुसलमान कर दे या उमर खत्ताब को मुसलमान कर दे। दुआएं मांगी, ऐ अल्लाह इन दो बंदों में से एक बंदा मुझे दे दे जो तुझे सबसे ज़्यादा प्यारा है, वो मुसलमान हो जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को अल्लाह ने कबूल फरमाया और उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हो गए। घर से कत्ल करने के लिए निकले थे, इनके इस्लाम का वाक्या बड़ा अजीब है। घर से निकले कि मैं आज मुसलमानों के नबी का सर कलम करके आऊँगा। थोड़ा रास्ते में निकले तो रास्ते में किसी ने कहा कि उमर कहाँ का इरादा है, तो कहने लगे कि आज मुसलमानों के नबी को कत्ल करने जा रहा हूँ। उसने कहा कि मुसलमानों के नबी को कत्ल करोगे वो तो दूर की बात है, तुम्हारी तो अपनी बहन फातिमा मुसलमान हो चुकी है, तुम्हारा बहनोई सईद मुसलमान हो चुका है। वहाँ से सीधा अपनी बहन और बहनोई के घर की तरफ रुख किया, देखा तो बहन और बहनोई कुरान पढ़ रहे। यहीं सारी की सारी दुनिया बदल गई। बिलाखर पूछा कि मुझे कुरान सुनाओ, यहीं मुसलमान हो गए और कहने लगे कि मुझे अपने नबी के पास ले जाओ। घर से कत्ल करने के लिए निकले, घर से जान लेने के लिए निकले, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जान निसार कर दी। ये उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लौ काना बादी नबियन लकाना उमर, अगर मेरे बाद कोई नबी होना होता, नबूवत का सिलसिला जारी रहना होता तो उमर फारूक नबी होते, अगर नबूवत का सिलसिला जारी रहना होता, क्योंकि नबूवत का सिलसिला मुनक़िते हो चुका है, मेरे बाद कोई नबी आ नहीं सकता, आना खातमुन नबीयीन वला नबी आबादी। फरमाया मैं खातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, लेकिन अगर कोई नबी आना होता तो उमर फारूक नबी होते। इतना मकाम इस इंसान का। और इन लोगों की ज़बान जो अपने आप को मुहिब्बान रसूल कहलवाते हैं, जिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन सहाबा को इतनी अजमतें बख्शीं, जिनको इतना मकाम दिया, जिनके इतने फजाइल हमारे सामने रखे, ये लोग उनको गालियां बकते हैं। उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इतना मकाम, इतना जलाल, इतनी अजमत, आप इरशाद फरमाते हैं, एहया इब्न अल खत्ताब, अरबी का अंदाज बोलने का, एहया इब्न अल खत्ताब, ऐ इब्न खत्ताब ये क्या बात है, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, मुझे कसम है उस जात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, जब तू किसी रास्ते पर चलता है उस रास्ते में अगर सामने से शैतान भी आ रहा हो तो वो शैतान रास्ता छोड़कर भाग जाता है।
इतना मकाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस इंसान को दिया, ये इंसान, ये मुसलमान, ये अपने आप को मुहिब्बान रसूल कहलवाने वाले उस अजीम हस्ती के बारे में भी बदज़बानियाँ करते हैं। इस महीने को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए बरकत वाला बनाया। ये महीना मुसलमानों के इस्लामी तकवीम या कैलेंडर का पहला महीना। हमें सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का, जिन्होंने हिजरत करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील की, घर बार छोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की खातर, इस्लाम की खातर किसी चीज़ की परवाह न की, बजाय इसके कि हम उनका इज़्ज़त और एहतराम के साथ नाम लें, उनका अच्छे अल्फाज से तज़किरा करें, उसकी बजाय इनकी ज़बानों से गालियाँ ही हर वक्त पूरा महीना फर फर गालियाँ ही निकलती रहीं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु एक से बढ़कर एक सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। उस्मान गनी एक बेटी दी, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा पहली बेटी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान के निकाह में दी और वो कुछ अरसे के बाद फौत हो गई। अब आप समझ सकते हैं कि अगर किसी की बेटी किसी के यहाँ दुखी रही हो, तकलीफ़ में रही हो, तो कोई दूसरी बेटी वहाँ देगा? और अगर पहली बेटी सुख के साथ, इज्जत एहतराम के साथ उस घर में चार दिन गुजार ले, लोग अपनी दूसरी बेटी भी दे देते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु की ये दो बेटियाँ, हज़रत रुकिया और हज़रत उम्मे कलसूम, ये पहले अबू लहब के बेटों के निकाह में थी। और जिस वक्त आसमान से कुरान करीम की वो छोटी सी सूरत जो 30वें सिपारे में है, तब्बत यदा अबी लहब व तब, ये सूरत नाजिल हुई तो अबू लहब ने अपने दोनों बेटों को हुक्म दिया कि अपनी बीवियों को तलाक दे दो। उन दोनों ने अपने बाप की बात में आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दोनों बेटियों को तलाक देकर घर भेज दी। बेटियों वाले बखूबी अंदाज़ा कर सकते हैं कि जिसकी दो बेटियों को एक ही दिन में यक वक्त तलाक हो जाए और वो ससुराल से डेरा उठाकर बाप के घर में डेरा लगा लें, किस कदर जहनी की उफ्त पहुँचती होगी उस आदमी। मुशरकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म की माली, जिस्मानी, जहनी, नफ्सियाती हर किस्म की अजियतें पहुँचाई। इस अबू लहब ने अपने बेटों को कहकर नबी की दोनों बेटियों को तलाक दिलवा दी। यही दोनों बेटियाँ पहले हज़रत रुकिया रज़ी अल्लाह अन्हा, इनकी शादी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु से हुई। कुछ अरसे के बाद वो फौत हो गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी बेटी हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा भी उनके निकाह में दे दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्हीं दो बेटियों के यक वक्त हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के यके बाद दीगरे हज़रत उस्मान के निकाह में होने की वजह से हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का लक़ब है ज़ुन्नुरैन। ज़ुन्नुरैन नबी की दो बेटियों के शोहर। कहाँ एक बेटी का शोहर, उसे ये लोग आसमान पे उठाए उठाए कर रहे हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके निकाह में नबी की कितनी बेटियाँ थीं? सिर्फ एक, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा। और यकीन माने कि दिल में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए उतना ही मकाम है जितना के दीगर सहाबा या खुलफा राशिदीन के लिए है। ये बात नहीं है कि हम उनकी कोई तोहीन करना चाहते हैं या उनके मकाम में कमी करना चाहते हैं, आशा वकल्ला, वो बड़े अजमतों वाले, बड़े मकाम वाले। लेकिन एक बेटी का शौहर हुआ तो उसे हम आसमान पे उठा लें और दो बेटियों का जो शौहर है उसको पल्ले ही ना बांधें, ये भी तो कोई इंसाफ की बात नहीं है ना। और फिर ये कहते हैं कि नहीं, वो नबी की बेटियां ही नहीं थी। अब ये भी एक अजीब मामला है, कहते हैं कि रुकिया और उम्मे कलसूम नबी की बेटियां नहीं थी। आप लोग सीरत का, तारीख का मुताला करते होंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलमानों ने, अहले सुन्नत ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद गिनना शुरू की तो उन्होंने बेटों में इजाफा कर दिया। नबी के बेटे आम हमारे जो सीरत नगार हैं वो तो तीन जिक्र करते हैं, कासिम, अब्दुल्ला और इब्राहिम।
कुछ सीरत नगार कहते हैं कि नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांच बेटे थे, कासम, अब्दुल्ला, इब्राहिम, तैयब और ताहिर, जबकि तैयब और ताहिर अब्दुल्ला के लकब हैं। बेटे तीन थे। अहले सुन्नत सीरत नगारों ने दो बेटे ज़्यादा कर दिए, शिया सीरत नगारों ने नबी की तीन बेटियां कम कर दी। नबी की बेटियां चार थीं, इन्होंने कहा नहीं, एक ही बेटी थी, वो तीन जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां हैं उनके पहले शोहरों की बेटियां थीं, जबकि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए मखसूस लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है। अरबी लुगत आप जानते हैं कि इंतहाई फसीह व बलीग लुगत है, और कुरान जो कि अल्लाह का कलाम है उससे बड़ा फसीह बलीग कलाम किसका होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बीवी की साबका शोहर से जो बेटी होती है उसके लिए रबीबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, व रबाइबुकुम, और तुम्हारी बीवियों की वो बेटियाँ जो तुम्हारी गोद में परवरिश पाती हैं। कुरान ने जब साफ कहा कि रबाइब अलग, बनात अलग है, और फिर कुरान करीम से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार बेटियों का पता कुरान दे रहा है। कुरान करीम शाहिद है कि नबी की एक बेटी नहीं थी। आप पर्दे की सूरत पर्दे की आयात को पढ़कर देखें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्ना, ऐ मेरे नबी अपनी बेटियों से, अपनी बीवियों से और मोमिनों की औरतों से कह दो कि जब भी कभी घर से बाहर निकलें तो अपने ऊपर बड़ी बड़ी चादरें लेकर निकलें। अब इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया है, या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका, अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से। एक होती हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हा, अगर सिर्फ एक बेटी होती तो बनाते का कहने का कोई माने नहीं थी, और दो भी नहीं, एक भी नहीं, दो भी नहीं, क्योंकि अरबी ज़बान में दो के लिए अलग लफ्ज़ मौजूद है। दो के लिए तस्निया का सीगा, जैसा कि हमारे यहाँ मारूफ है ना, रियालें, ये गिनती तो आप जानते ही हैं ना सारे, रियाल एक रियाल और दो रियाल हों तो रियालें, तस्निया का सीगा है अरबी ज़बान में, मुस्तकिल लफ्ज़ मौजूद है। अगर दो बेटियां होती तब भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल अरबी में नहीं होता। इसका माना यह हुआ कि नबी की एक बेटी भी नहीं, दो भी नहीं, जमा का सीगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शाह माया है, और तारीफ शाहद है, और इस पर शिया की अपनी किताबें शाहद हैं। शिया मुअर्रिखीन की जो मुनसिफ मजाज मुअर्रिखीन हैं उनकी खुद किताबों में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार बेटियाँ थीं। उन चार बेटियों में से दो का शौहर इनकी जवानों के ऊपर चढ़ा हुआ है, उसको ये हर वक्त गालियाँ बकते रहते हैं, और जो एक बेटी का शौहर है वो इनका सारा कुछ। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो, वो एक अजीम इंसान जिसे बेटी दी फिर दूसरी बेटी दे दी। एक रवायत में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर मेरी कोई तीसरी बेटी भी बाकी होती तो मैं वो भी उस्मान के निकाह में दे देता। किस कदर एतमाद, किस कदर वसूख, किस कदर एतबार हासिल किया उस इंसान ने। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में बैठे हुए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु आए। इस हदीस में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिंडलियाँ, और एक रवायत के अल्फाज में है कि आपकी राने नंगी थी, जैसे आदमी बैठकर कपड़ा लपेट कर अपने आगे रख लेता है, चादर तो होती थी, पतलून वगैरह का तो वो ज़माना नहीं था, चादर थी लपेटी और अपने सामने इकट्ठी कर ली, पिंडलियाँ नंगी थीं, घुटने तक नंगी थीं, या कुछ रान के हिस्से नंगे थे, किस तरह आप बैठे हुए थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु तशरीफ़ लाए, आपने कहा आ जाएं, आप अपनी असल हालत पर उसी तरह बैठे रहे। थोड़ी देर के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इजाज़त तलब की, फरमाया आ जाएं, आप उसी तरह बैठे रहे, आप में बिल्कुल ज़रा बराबर हरकत नहीं आई। तीसरे आदमी ने इजाज़त तलब की हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु ने, जब इजाज़त तलब की अंदर आने की
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए, सीधे हो गए, अपने कपड़ों को संवार लिया, अपने घुटनों को, रानों को, पिंडलियों को लपेट लिया, ऐसे जैसे आदमी बन सवर कर बैठ जाता है, बैठ गए। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ने जो बात थी की और चले गए। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा जो कि ये सारा माजरा देख रही हैं कि मेरे वालद आए, आप में हरकत नहीं हुई, हफ्सा के वालद आए उम्र फारूक, आप में हरकत नहीं हुई, और जब उस्मान गनी आए तो आपने उठकर अपने कपड़ों को संवारा, सुधारा, संभल कर बैठ गए। फौरन सवाल कर दिया, या रसूलल्लाह ये क्या हुआ? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा अफला अस्तही मिन रजुलिन तस्तही मिनहुल मलाइका, ऐ आयशा मैं उस इंसान से शर्म ना खाऊं जिस इंसान से फरिश्ते भी शर्माते। इस कदर हयादार इंसान है कि उससे तो फरिश्ते भी शर्माते हैं, मैं उससे क्यों ना शर्माता। उस्मान आ रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पिंडियों को डांप लिया, अपनी पिंडियों को लपेट लिया। अजीम हस्तियां, अजीम इंसान, एक से बढ़कर एक इंसान, और ये पूरा महीना इन लोगों का उनके खिलाफ बदज़बानियां करते गुजर जाता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ़ फरमा है, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु उसी बाग में दाखिल होने के लिए आए, दरवाज़ा खटखटाया, आपने फरमाया कि जाओ इनको कहो कि अंदर आ जाएं, इफ्ताह लहुल बाब व बशिरहु बिल जन्ना, इनके लिए दरवाज़ा खोल दो और इनको जन्नत की बशारत दे दो कि ये जन्नती हैं। बाग का मालिक गया, दरवाज़ा खोला, कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें जन्नत की बशारत दी है। अल्हम्दुलिल्लाह, उम्र फारूक रजी अल्लाह अन्हु बाद में वो आ गए, फरमाया इफ्ताह लहुल बाब व बशिरहु बिल जन्ना, इनके लिए भी दरवाज़ा खोल दो और इनको भी जन्नत की बशारत दे दो। दरवाज़ा खोला गया, जन्नत की बशारत दी गई, अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु आ गए, फरमाया इफ्ताह लहुल बाब व बशिरहु बिल जन्ना अला बलवा तुसीबहु, ये अल्फाज आपने ज़्यादा फरमा दिए, अला बलवा तुसीबहु, इनको भी जन्नत की बशारत दे दो लेकिन ये एक बलवा में मुब्तला होंगे, ये शहीद किए जाएंगे, ये मज़लूम शहीद किए जाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बशारत सुनी, अब कोई हमारे जैसा होता तो फौरन कहता, या रसूलल्लाह मेरे लिए दुआ कीजिए, अब इतनी बड़ी बशारत दे दी है तो ये भी दुआ कीजिए कि ये बलवा भी मुझसे दूर हो जाए। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर इतना यकीन था कि जो आपने कह दिया है ये अब होगा, उसी वक़्त बजाय दुआ करवाने के कहा, अल्लाहुल मुस्तआन, बलवा होगा, फितना होगा, मुझे कत्ल करने वाले आएंगे, ऐ अल्लाह मुझे साबित कदम रखना, मेरी मदद फरमाना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबी एक से बढ़कर एक, शहादत की खबरें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे रखी। आप उहद पहाड़ पर बैठे हुए हैं, पहाड़ भी कभी किसी के ऊपर बैठने से हिलता है, पहाड़ इतनी बड़ी चीज़ है वो क्या हिलेगी, लेकिन कभी कभी किसी के लिए अर्श भी हिल जाता है। हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं कि जिस दिन साद फौत हुए, एहतज़्ज़ा लहू अर्शुर रहमान, अल्लाह का अर्श हल गया। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुछ सहाबी साथ हैं, उहद पहाड़ के ऊपर तशरीफ़ ले गए तो उहद पहाड़ हल गया। अब उलमा ने इसकी मुख्तलिफ तफसीरें, मुख्तलिफ तौजीहें बयान की हैं। बाद में लिखा कि पहाड़ इन लोगों को अपने ऊपर देख कर खुशी से झूम उठा। मान लेते हैं कि ये भी बात होगी, लेकिन पहाड़ अगर हिलने लगे तो जो लोग ऊपर बैठे होंगे उनके गिरने का ख़तरा होगा कि कहीं ऐसा ना हो कि फिसल जाएं, लुढ़क जाएं, गिर जाएं। जैसे ही पहाड़ हिलने लगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पाँव ज़ोर से पहाड़ पर मारा, फ़ज़रबा बिरिज्लिह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पाँव से उस पहाड़ को, उहद को ऊपर से मारा और साथ फरमाया, उस बुत या उहद,
ऐ उहद संभल जाओ, ऐ उहद हिलना बंद कर दो। इन्नमा अलैक नबीयुन व सिद्दीकुन व शहीदैन, इस वक्त तुम्हारे ऊपर एक नबी बैठा हुआ है, एक सिद्दीक बैठा हुआ है और दो शहीद बैठे हुए हैं। उन दो शहीदों में भी हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु मौजूद है। गर्ज़ ये कि इन अजीम सहाबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम ताल्लुकदार, और वो लोग अब झगड़ा क्या लेके बैठ जाते हैं जी, वो खिलाफत उनको मिलनी थी उन्होंने छीन ली, उन्होंने ये कर लिया। उधर नारा लगाएंगे तो कहेंगे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में शेर खुदा, शेर खुदा का नारा तो मारूफ है ना, शेर खुदा थे। इनसे कोई आदमी छीन के कुछ ले सकता था? असदुल्ला थे बिला शुबा, छीन कर किसी ने लिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक ये सिलसिला जारी हुआ। हज़रत जुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह अन्हु एक सहाबी हैं, कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत आई, उसने आके कुछ बातें पूछी और फिर वो चली गई। उठकर जाने लगी तो जाते हुए उसने कहा, या रसूलल्लाह, अगर मुझे कल को फिर कोई ज़रूरत पेश आए और मैं आऊँ और आप ना हों तो फिर मैं किसके पास आऊँ? अंदाज़ा करें कि अरब औरत सीधी सादी औरत है, लेकिन उसे ये बात मालूम है कि ये इंसान है हमारे नबी, ये फौत भी हो सकते हैं, फौत हो जाएंगे तो फिर मैं किसके पास आऊँगी। उस सीधी सादी बदू औरत को ये मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो सकते हैं। हमारे आज बड़े बड़े उलमा कहलवा रहे हैं, मुफ्ती हजरात कहलवा रहे हैं, लेकिन आज तक उनको यकीन नहीं आ रहा कि नबी फौत हुए हैं या नहीं हुए। फ़र्क देखें कितना है, वहाँ सीधे सादे लोग लेकिन दीन को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया। औरत कहती है, या रसूलल्लाह, अगर मैं आऊँ और आप ना हों तो फिर मैं क्या करूँ? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाहमाया, फ़इल्लम तजदीनी फ़ाती अबा बकर, ऐ खातून, अगर तुम दोबारा यहाँ आओ और मैं मौजूद ना हुआ तो मेरी जगह अबू बकर सिद्दीक होंगे, इनके पास आ जाओ। इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का इशारा दे दिया, वाज़ेह इशारा कि मैं नहीं होऊंगा तो मेरे बाद इस जगह मेरे मनसब को संभालने वाले इस मकाम पर मुसलमानों के रहनुमा अबू बकर सिद्दीक होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नहीं कई अहादीस में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के अपने बाद खलीफा बिला फसल होने के इशारे दिए। और ये आज कहेंगे जिन्हें छीना छप्पी कर ली, ये कर लिया वो कर लिया, और फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए, और सबसे मारूफ और बड़े शहीद सैयदुश्शुहदा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुश्शुहदा का खिताब किन को दिया है? हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। हमारे पाक व हिंद में इन दिनों शादियाँ वगैरह सब लपेटी पड़ी हैं, शादियाँ नहीं हो रही, कोई खुशी की तकरीब, मंगनी, शादी, ये वो सब बंद करके बैठे हुए हैं, क्योंकि इस महीने में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत हुई थी, लिहाजा शादियाँ नहीं करनी। अगर यकीनी तौर पर इस अमल को अपना लिया जाए कि जिस दिन कोई शहीद शहीद हुआ है शादी नहीं होगी, तो फिर ये जो बेचारे कंवारे हैं ये शादी ही पड़े रह जाएंगे। क्योंकि तारीख खोल कर देखे, आपको हर तारीख में कोई ना कोई बड़ा शहीद मिलेगा, कोई ना कोई बड़ी अजमत वाला शहीद। 10 तारीख को शादी नहीं करनी, माह मुहर्रम को शादी नहीं करनी, और फिर इन लोगों के जिनके यहाँ ये बातें मरवज हैं पाकिस्तान और इंडिया में, जिन लोगों के यहाँ मुहर्रम में शादी करना मना है, 10 तारीख को शादी करना मना है, इनके अपने पीरो मुर्शिद के फतवे पढ़ कर देखें। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान साहब आला हज़रत के नाम से मारूफ हैं, उनकी अपनी किताबों में, एक में नहीं दो में नहीं कई किताबों में ये बातें मौजूद हैं,
कि 10 मुहर्रम को या पूरे माह मुहर्रम में शादी वगैरह ब्याह ना करना, ये बिल्कुल इस्लाम में इसका कोई ताल्लुक नहीं है। 10 मुहर्रम को शादी की जा सकती है, पूरे माह मुहर्रम में कभी भी शादी करना चाहे की जा सकती है। और अगर मामला शहीदों का है, बड़े बड़े शहीद तारीख इस्लाम में मौजूद हैं। हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हो जिस अंदाज से शहीद किए गए, कत्ल किया गया, उनके पेट को फाड़ा गया, उनका कलेजा निकाला गया, उसे निकालकर दांतों से चिबाया गया, उनका मुसला किया गया, नाक कान काटे गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सैयदुश्शहदा कहा, शहीदों के इमाम, शहीदों के रईस का खिताब दिया। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु एक तरफ, यानी इंसाफ की बात कहें तो फिर इनके यहाँ यूँ लगता है कि इंसाफ नाम की चीज़ ही नहीं। दो बीवियों वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियों के शौहर, वो बुरे भले कहेंगे, एक बेटी वाले को उठाए फिरेंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, सैयदा शबाब अहले जन्ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा शबाब अहले जन्ना हज़रत हुसैन, हसन और हुसैन दोनों के बारे में फरमाया था सैयदा शबाब अहले जन्ना, इन दो को मानते हैं। और सैयदा कहूल अहले जन्ना जब फरमाया कि मेरे दो साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फ़ारूक जन्नत के तमाम बुज़ुर्गों के सरदार होंगे, इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। बहरहाल ये गैर मुनसिफाना पॉलिसी जो अपनाई गई है कि अजीम लोगों को गालियाँ और एक आदमी को लेकर बैठ जाना, ये इंसाफ की बात नहीं है। हमारे लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु नबी सल्लम के अमजाद, नबी सल्लम के दामाद, अहल ख़ानदान नबूवत में से वो शख्स, वो सब हमारे सर माथे पर, लेकिन आपके बाकी सहाबा भी इसी तरह इज़्ज़त व एहतराम के लायक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हमें इंसाफ की आंखें खोलकर इंसाफ के साथ मुताला करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला ने जिन सहाबा को रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु का कुरान में खिताब दिया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से राज़ी हो चुका है, अल्लाह हमसे भी राज़ी हो। मैं इन्हीं कलिमात के साथ इजाज़त चाहता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग।